हेलो एवरीवन, क्या आप लोगों को पता है बाइक कैसे मेंटेन किया जाता है और मेंटेनेंस करने के लिए क्या क्या कंपोनेंट्स या क्या क्या चीज़ें बाइक में होता है जो आप लोगों को चेंज करना या चेक करना ज़रूरी है, और बाइक मेंटेनेंस करना क्यों ज़रूरी है। तो आप लोगों को आज बताऊंगा इस वीडियो में कि बाइक कैसे मेंटेन किया जाता है और मेंटेनेंस कब कैसे करना है। देखिए, मेंटेनेंस एक ऐसा पार्ट है जो हम लोग टाइम टू टाइम अगर नहीं करेंगे तो बाइक की लॉन्ग रन के लिए प्रॉब्लम हो सकता है। क्या बाइक अगर हम लोग चलाते हैं रोज़ तो हम लोग को खुद के लिए प्रॉब्लम हो सकता है, और बाइक से अगर आप लोग को ज़्यादा से ज़्यादा परफॉर्मेंस चाहिए तो बाइक मेंटेन करना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो पहला चीज़ है बाइक का फ्यूल लाइन या फ्यूल पाइप। जब आप लोग फ्यूल पेट्रोल टैंक में भरते हैं तो टैंक से जाकर आप लोग का कंबशन चैम्बर में पेट्रोल जाता है फ्यूल लाइन के जरिए। तो फ्यूल लाइन आप लोगों को चेक करना बहुत ही ज़रूरी होता है। अगर फ्यूल लाइन में कुछ खराबी होता है तो आपका पेट्रोल वेस्ट हो सकता है या उसके वजह से कोई बड़ा प्रॉब्लम भी क्रिएट कर सकता है। तो फ्यूल लाइन आप लोगों को चेक करना बहुत ही ज़रूरी होता है। और फ्यूल लाइन के साथ फ्यूल फिल्टर भी होता है। तो जो फ्यूल फिल्टर आप लोगों का फ्यूल फिल्टर करता है, तो फ्यूल फिल्टर या और फ्यूल लाइन चेक करना बहुत ही ज़रूरी होता है। अब है सेकंड थिंग जो आप लोगों को चेक करना बहुत ही ज़रूरी होता है, वो है एयर फिल्टर। एयर फिल्टर अगर ठीक से आप लोग चेक नहीं करेंगे या चेंज नहीं करेंगे तो आप लोग का बाइक के परफॉर्मेंस में बहुत ही प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। आसान तरीके से हम लोग अगर बताएं तो फ्यूल कंबशन होता है एयर और फ्यूल के साथ, जिससे आप लोग का बाइक चलता है। तो एयर फिल्टर आप लोगों को चेंज करना है, आप लोगों को साफ़ नहीं करना है। एयर फिल्टर में कुछ फ्लूइड होता है अगर साफ़ करते हैं तो उसका फ्लूइड का जो कैपेसिटी होता है, हम लोग आसान तरीके से बताएं तो कैपेसिटी जो होता है वो ख़त्म हो जाता है। इसके वजह से आप लोग का बाइक का परफॉर्मेंस कम होता है, आप लोग का बाइक का परफॉर्मेंस कम होने लगता है या गिरने लगता है। तो आप लोगों को एयर फिल्टर हर सर्विसिंग में चेंज करना है। अगर आप लोग दास्ती एरिया में रहते हैं जिसमें धूल ज़्यादा होता है, पोल्यूशन ज़्यादा होता है, तब आप लोगों को एयर फिल्टर तो चेंज करना ही है। आप लोग इसको इग्नोर मत कीजिए, कभी भी इग्नोर मत कीजिए। आप लोग को एयर फिल्टर हर सर्विसिंग में चेंज करना है। अगर चाहे तो आप लोग एयर फिल्टर को सर्विसिंग के पहले भी आप लोग चेंज कर सकते हैं, ठीक है। और थर्ड चीज़ है क्रैंक केस ब्रीथर। ये चीज़ ऐसा है हम लोग जनरली सर्विसिंग के टाइम पे इग्नोर करते हैं, ठीक है। इसको इग्नोर नहीं करना है, इसको पीरियडिकली चेक करना है। क्रैंकेस ब्रीथर आप लोगों का जो पिस्टन होता है, पिस्टन के वजह से जो आप लोग का प्रेशर जनरेट होता है कंबशन चैम्बर में, उसको मेंटेन करने के लिए क्रैंकेस ब्रीथर बहुत ही ज़रूरी है। इसके वजह से ये ठीक नहीं रहेंगे तो आप लोगों का कभी कभी ऐसा होता है इंजन से आप लोगों का ऑयल लीक करता है, ये भी हो सकता है क्रैंकेस ब्रीथर के कारण। सो आप लोगों को क्रैंकेस ब्रीथर चेक करना बहुत ही ज़रूरी होता है। और नेक्स्ट कंपोनेंट है स्पार्क प्लग। आप लोगों को पता ही होगा स्पार्क प्लग क्या करता है इंजन में। अगर आप लोगों को पता नहीं है तो मैं एक अलग से वीडियो क्रिएट करूँगा आप लोगों को स्पार्क प्लग के ऊपर। स्पार्क प्लग आप लोगों को चेंज करना है हर 15,000 किलोमीटर से 20,000 किलोमीटर तक। ध्यान रखिए, 15,000 to 20,000 किलोमीटर तक। अगर इसके अंदर आप लोग चेंज नहीं करेंगे तो फिर जो स्पार्क प्लग है उसमें कार्बन जमा होने की वजह से आप लोगों का इंजन का परफॉर्मेंस डिक्रीज होगा और फ्यूल का जो एफिशिएंसी है वो घटता जाएगा। आप लोग ज़रूर स्पार्क प्लग चेंज करिए और उससे परफॉर्मेंस ज़रूर इंक्रीज होता है। अभी नेक्स्ट पॉइंट जो है आप लोगों को सबको पता होगा इंजन ऑयल। इसके ऊपर मैं अलग से वीडियो बनाना ज़रूरी है, मैं बनाऊँगा ज़रूर से। लेकिन फिर भी आप लोग को बाइक मेंटेन करने के लिए इंजन ऑयल ज़रूर से चेंज करना एवरी 5,000 किलोमीटर, कभी कभी किस बाइक में या स्कूटी में होता है 2,500 किलोमीटर तक। अभी इंजन ऑयल चेंज करना बहुत ही ज़रूरी होता है। इंजन ऑयल कुछ बाइक में होता है 5,000 किलोमीटर तक और कुछ स्कूटी या बाइक में होता है 2,500 किलोमीटर या 3,000 किलोमीटर तक। उसके अंदर आप लोगों को इंजन ऑयल चेंज करना बहुत ही ज़रूरी है। उसके साथ कभी कभी कुछ बाइक में इंजन ऑयल फिल्टर भी होता है,
उसको भी एक साथ चेंज करना है, उसको साफ नहीं करना है। कभी आप इंजन ऑयल फिल्टर को साफ मत कीजिए, उसको चेंज कीजिए। उसका प्राइस भी बहुत ज़्यादा नहीं होता है, ऐसा होता है, लेकिन 100 रुपीज़ से 200 रुपीज़ के अंदर आपको इंजन ऑयल फिल्टर मिल जाएगा। उसको आप चेंज कीजिए। जब इंजन ऑयल चेंज करेंगे उसका कुछ ग्रेड होता है, जैसे 5W30, 10W30, ऐसा कुछ ग्रेड होता है। आप लोग को ये करना है कि जो ग्रेड आप लोग का बाइक रिकमेंड करता है, आप लोग का बाइक का कंपनी रिकमेंड करता है, वही आपको लेना है। आप हालांकि ले सकते हैं कुछ दूसरे कंपनी का, लेकिन ग्रेड वही मेंटेन करना है, उसको नहीं चेंज करना है। इंजन ऑयल ग्रेड के ऊपर मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा, आप लोग ज़रूर देखिए। आप लोग को पता चल जाएगा क्यों आप लोग का इंजन ऑयल ग्रेड चेंज नहीं करना है। अगर चेंज करेंगे तो क्या क्या प्रॉब्लम हो सकता है बाइक में। अगर आप लोग चेंज नहीं करेंगे तो बाइक में प्रॉब्लम दे सकता है, और ज़रूर देगा, और लॉन्ग रन के लिए ये बहुत ही प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। ठीक है, अभी नेक्स्ट पॉइंट होता है ड्राइव चेन। ड्राइव चेन यानी बाइक का चेन। बाइक चेन एक ऐसा पार्ट है जो हम लोग इग्नोर करते हैं। आजकल मेंटेन किया जाता है, लेकिन ज़्यादातर लोग अभी भी इग्नोर करते हैं। ठीक है, उसके लिए आप लोगों का कुछ ज़्यादा नहीं करना है, उसको जस्ट साफ करना है बाइक चेन को, और उसके बाद लुब्रिकेट करना है। लुब्रिकेट करने के लिए बहुत सारा कंपनी ल्यूब निकालता है, वो ल्यूब भी आप लोग यूज़ कर सकते हैं। और ल्यूब यूज़ नहीं करते हैं तो आप गियर ऑयल को भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप लोगों को चाहिए बाइक का चेन कैसे साफ़ किया जाता है और ल्यूब कैसे किया जाता है, उसके लिए मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, आप लोग देख सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है ब्रेकिंग सिस्टम। ब्रेकिंग सिस्टम इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट फॉर द सेफ्टी ऑफ द राइडर। आप ये समझ लीजिए, अगर ब्रेक ठीक से काम नहीं करेगा तो आप लोग को रास्ते में प्रॉब्लम दे सकता है, और प्रॉब्लम देगा ही। तो इसके लिए ब्रेकिंग सिस्टम में क्या होता है, ब्रेक फ्लूइड, अगर डिस्क ब्रेक होता है और डिस्क ब्रेक नहीं है तो ब्रेक फ्लूइड नहीं होगा। आपके बाइक में डिस्क ब्रेक है तो आप लोग ज़रूर से चेक कीजिए बाइक सर्विसिंग के टाइम में कि आपका ब्रेक पैड घिसा हुआ तो नहीं है। अगर घिसा हुआ है तो आप लोग ब्रेक पैड चेंज कीजिए। ये चेंज करने का ड्यूरेशन लगभग आपका 12,000 किलोमीटर या 15,000 किलोमीटर होता है जनरली। फिर भी आपको ब्रेक पैड चेक करना जरूरी है एवरी सिंगल टाइम यू गो फॉर अ सर्विस। ठीक है, और उसके साथ आपका ब्रेक फ्लूइड भी आप लोग चेक कीजिए। वहाँ पे लिखा होता है मिनिमम और मैक्सिमम, वो देख के आप खुद भी पता लगा सकते हैं कि ब्रेक फ्लूइड चेंज करना जरूरी है या नहीं। और नेक्स्ट पॉइंट है क्लच एडजस्टमेंट। आपका क्लच एडजस्ट कीजिए हर एक सर्विसिंग पे। अगर जरूरी है तो क्लच सर्विसिंग के पहले भी क्लच लीवर को आप लोग चेक करा सकते हैं और एडजस्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है कूलेंट। कूलेंट हर एक बाइक में होता नहीं है। जो बाइक एयर कूल नहीं होता है या ऑयल कूल नहीं होता है उसमें कूलेंट दिया जाता है, जिससे आपका इंजन का टेम्परेचर कम रहे। सो कूलेंट आपका जो लेवल होता है कूलेंट का, वो चेक करना बहुत ही ज़रूरी होता है। ये जो पॉइंट मैं बता रहा हूँ आप लोगों को चेक करना बहुत ही ज़रूरी है। आप लोगों को बाइक अगर ठीक से चलाना है, जो अगर बाइक से आप लोगों को परफॉर्मेंस ज़्यादा से ज़्यादा निकालना है, तो आप लोगों को ये सब चीज़ें चेक करना बहुत ही ज़रूरी है। आप लोगों को अगर सेफ्टी चाहिए, आप लोगों को अगर परफॉर्मेंस चाहिए, तो these are the things you have to check every time you go for a service. Don't forget these things. These are very much important for your safety, for the environment, for the performance. Next कुछ चीज़ें हैं जो आप लोगों को चेक करना बहुत ही ज़रूरी होता है, जैसे कि आप लोगों का इलेक्ट्रिक कंपोनेंट्स, जैसे कि लाइट्स, आप लोगों का ब्रेक लाइट हो या पार्किंग लाइट हो या इंडिकेटर हो, ये सब चीज़ें आप लोगों को चेक करना बहुत ज़रूरी होता है। उसके ऊपर आप लोगों का टायर का आप लोगों को प्रेशर मेंटेन करना बहुत ज़रूरी होता है। टायर का जो थ्रेड होता है, थ्रेड को भी आप लोग चेक करें। अगर टायर आप लोग का थ्रेड ज़्यादा ही घिसा हुआ होता है तो आप लोग को जो ग्रिप मिलना चाहिए बाइक चलाते समय वो नहीं मिलेगा। आप लोगों को ये जो टायर का थ्रेड है आप लोग को बहुत ही हेल्प करता है आप लोग को ग्रिप पकड़ने के लिए रास्ते में। सो दीज आर द थिंग यू शुड नो अबाउट हाउ टू मेंटेन द बाइक। सो अगर आप लोग के लिए कुछ अलग से वीडियो चाहिए
तो मुझे ज़रूर से कमेंट कीजिए, मैं आप लोगों के लिए अलग से वीडियो बनाऊंगा। अगर आप लोगों को ऐसा ही वीडियो चाहिए तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। थैंक यू।